हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जो आपका आईक्यू फ़ोन है तो आईक्यू फ़ोन की सर्चिंग सेटिंग पे जाकर जो आपके फ़ोन में रिंगटोन है तो रिंगटोन को आप चेंज कैसे कर सकते हैं अपने आईक्यू फ़ोन की सर्चिंग सेटिंग पे जाकर। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि फ़ोन के जो आइकन्स हैं आपके फ़ोन में शो हो रहे हैं। तो आपको स्वाइप करना है, स्वाइप करते ही वाला आइकन से ओपन आएंगे। फिर आपको सेटिंग्स पे जाना है, क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स ओपन आएगी। तो जो आपके फ़ोन में रिंगटोन है तो रिंगटोन को चेंज कैसे करेंगे, सिंपली सेटिंग शो हो रही है तो आपको सर्च करना है रिंगटोन। तो सर्च करते ही रिंगटोन सेटिंग्स ओपन आएगी। तो जो आपके फ़ोन में रिंगटोन है तो रिंगटोन को चेंज कैसे कर सकते हैं, तो आप देख सकते हैं कि आपकी सेटिंग शो हो गई है। तो आपको इस पर जाना है और जो भी रिंगटोन्स को आप चेंज करना चाहते हैं सेलेक्ट कर लेना है और बैक कर देना। बैक करते जो रिंगटोन से आपके फ़ोन में चेंज हो जाएगी, जो आपकी कॉलिंग्स पे भी शो करेगी, जो आपके इनकमिंग कॉल्स वगैरह पे शो करते हैं। इसका आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप रिंगटोन्स को चेंज कर सकते हैं अपने आईक्यू फ़ोन में। और साथ में जैसे अगर आपको ऑप्शंस नहीं मिलता है तो आप फ़ोन की सेटिंग्स पे जाकर भी रिंगटोन्स को चेंज कर सकते हैं। जैसे आइकन शो हो रहे हैं तो आपको स्वाइप करना है, स्वाइप करते ही वाला आइकन से ओपन आएंगे। सेटिंग्स पे जाना है, क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स ओपन आएगी। तो रिंगटोन्स को आपको चेंज करने के सिंपली आपकी फ़ोन सेटिंग शो हो रही है तो आपको जाना होगा साउंड एंड वाइब्रेशंस पे। तो साउंड एंड वाइब्रेशंस को ओपन कर लिया, फिर रिंगटोन सेटिंग पे जाएंगे और जो भी रिंगटोन्स को आप चेंज करना चाहते हैं ऐसे कर सकते हैं। इस तरीके से रिंगटोन आपके फ़ोन में चेंज हो जाएगी, जो आपके फ़ोन की कॉलिंग्स पे भी शो करती है। तो इस तरीके से रिंगटोन को चेंज कर सकते हैं अपने आईक्यू फ़ोन में। तो आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करें, वीडियोज़ को शेयर करें।